वेलकम ऑल टू समाई सेवा टेक यूट्यूब चैनल। तो जितने भी कैंडिडेट ने जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर, पर्सनल असिस्टेंट एंड स्टेनो टाइपिस्ट के लिए अप्लाई किया था, उनके लिए सीबीटी टेस्ट की डेट अनाउंस करी गई है जेके एसएसबी के द्वारा। जितने भी जम्मू बेस सेंटर के लिए जितने भी कैंडिडेट ने अप्लाई किया था, चाहे वो नोटिफिकेशन नंबर 4, 5, 6, 7 2020 की हो या 1, 2, 3, 2021 के रिगार्डिंग हो, जितने भी कैंडिडेट ने इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई किया था, उनके लिए अब जेकेएसएसबी ने डेट अनाउंस करी है कि उनको 11 अक्टूबर 2021 से ऑनवर्ड आपका सीबीटी लिया जाएगा। और जो आपका सीबीटी टेस्ट होगा वो आपका एनआईएलआईटी यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर आपका सीबीटी टेस्ट होगा। तो इस सीबीटी टेस्ट जब आप देने के लिए जाओगे, उससे पहले कुछ इन्होंने यहाँ पे बातें बताई हैं जो आपको ध्यान में रखनी होगी कि क्या क्या करना होगा। सबसे पहले तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जो भी कैंडिडेट ने इसके लिए अप्लाई किया है वो ऑफिशियल जो वेबसाइट है इनकी www.jksSP.nic.in से 8/10/2021 से ऑनवर्ड अपना एडमिट कार्ड वहाँ से डाउनलोड कर सकता है। और उसके बाद जब कोई भी कैंडिडेट एग्ज़ाम में जाएगा तो सबसे पहले उसके पास उस एडमिट कार्ड होना चाहिए और उसके साथ एक वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी होनी चाहिए जो क्लियरली शो करती हो, आपसे मैच करती हो आपके फेस से। और उसके बाद यहाँ पे उन्होंने और भी बताया कि आपके पास कोई कोई ना कोई आपकी आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, पैन कार्ड, जो कुछ भी हो, राशन कार्ड, कुछ भी हो आपके पास होना चाहिए, तभी आपको एग्ज़ाम में बैठने दिया जाएगा, वरना नहीं दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो मेन पॉइंट है कि कोई भी जो कैंडिडेट है वो कोई भी गलती नहीं करेगा किसी भी तरीके से। अगर वो दोषी पाया जाएगा, चाहे वो अपने गलत डॉक्यूमेंट की वजह से हो या कोई गलत काम करते हुए, यहाँ पर कुछ गलत एक्टिविटी करते हुए अगर पकड़ा जाएगा, तो उस पर क्रिमिनल चार्ज लगाया जाएगा लॉ के अंडर। और आपको बोर्ड की तरफ से आपको किसी स्पेसिफिक पीरियड के लिए आपको परमानेंटली वहाँ पे डिग्रेडेड कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा। तो जो आपका ये एग्ज़ाम होगा उसको आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और आपको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो पॉइंट है, इसमें लिखा है कि कोई भी कैंडिडेट अगर वो जो उन्होंने शेड्यूल डेट और टाइम दी होगी उसमें अप्लाई नहीं आ सकता, तो वो उसका जो एग्ज़ाम होगा वो दोबारा किसी भी तरीके से नहीं होगा, उसको उसी डेट में ही आना पड़ेगा, नहीं तो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो मेन चीज़ है, यहाँ पर आपको टाइपिंग जो आपकी होगी उसमें आपको 90% एक्यूरेसी से अबोव, और आपकी जो स्पीड रहेगी यहाँ पे वो 35 वर्ड्स पर मिनट मिनिमम होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए क्वालिफाई कर पाओगे, नहीं तो आपको यहाँ से ही डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये थी नोटिफिकेशन जम्मू जम्मू बेस्ड सेंटर वाले जितने भी कैंडिडेट थे। अब जो इसके बाद नोटिफिकेशन डिस्कस करेंगे वो है कश्मीर बेस्ड कैंडिडेट की। कश्मीर बेस्ड सेंटर जो कैंडिडेट हैं, पोस्ट ऑफ जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर, पर्सनल असिस्टेंट एंड स्टेनो टाइपिस्ट, जिन्होंने यूटी कार्डर या डिवीजन कार्डर या वेरियस डिस्ट्रिक्ट एडवर्टीज नोटिफिकेशन नंबर 4, 5, 6 के अंदर 7/2020 और 1, 2, 3, 2021 के रिगार्डिंग जिन्होंने भी अप्लाई किया है, उनका भी एग्ज़ाम की सीबीटी जो होगा उसकी डेट जेकेएसएसबी ने अनाउंस कर दी है। बाकी डेट बिल्कुल सेम है, 11 अक्टूबर 2021 के ऑनवर्ड आपका एग्ज़ाम होगा। और जो आपका सेंटर रहने वाला है वो आपका जो यहाँ पे ओल्ड एयरपोर्ट रोड, रघुनाथ बडगाम, जो यहाँ पे आपका NIELIT है, जो यहाँ पे आपका जो रखा जाएगा, आपका सेंटर रखा जाएगा, आपका टेस्ट यहाँ पे होगा। तो बाकी जितनी भी इसकी रिगार्डिंग जो भी पॉइंट्स हैं वो हमने पहले डिस्कस कर दिए हैं, तो बस उसी चीज़ का ध्यान रखिए आप। तो ज़्यादा से ज़्यादा अभी प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप अपने एग्ज़ाम में सफल हो पाएँ। तो आज की वीडियो में आपके साथ ये डिस्कस करना था। गॉड ब्लेस यू ऑल, हैव अ नाइस टाइम।